Hello students, today I am discussing a very important question of forfeiture and reissue. So you can see the question right below me. So let's read the question what has been given. Bharat Limited forfeited 600 shares of rupees 10 each. So 600 is the quantity of the shares that are being forfeited. Of rupees 10 each, matlab 10 rupees is the face value, issued at a premium of 30%. So 10 rupees ka 30% is 3 rupees. So 10 plus 3, 13 rupees is the total amount which the company is going to collect from its shareholders. All of you agree? W, who had paid an application money of rupees 5. So ek shareholder hai W karke. Aur wo W ne kya kiya? Application ka payment pay kiya, which is 5 rupees, including rupees 1 premium. Which means application का bifurcation is 4+1 and ये उसने pay किया. For non-payment of allotment money of rupees 5, again including 1 premium. So allotment में 5 rupees है, including 1 premium, मतलब वो भी 4+1 है, ये उसने pay नहीं किया. आगे, of these 100 shares were reissued, यानी इसके आगे question reissue के बारे में बात करता है. If you check, the total amount being collected is 13 rupees. Out of this, application plus allotment mila ke 10 rupees ho chuka hai. Which means final call mein zarur 3 rupiya hona chahiye. And this 3 rupees will be 2+1 because premium bhi 3 rupiya hai. Jis mein se 1 or 1 application allotment mein ho chuka hai. Matlab final call mein 3 rupiya is including 1 premium, which is 2+1. Aur ye company ne manga hi nahi. Am I clear? So from this we can do the forfeiture wala entry. So let's discuss what is the entry for forfeiture. Share jab hi hum forfeit karte hain, we got to debit equity share capital. Aur hum log share capital ko hamesha debit kisse karte hain? Amount called up se karte hain. So amount called up will be addition of these two. So 5+5 10 rupees aata hai, but ye 10 mein 2 rupees to premium hai, usko hata denge. So amount called up is 8 rupees. So equity share capital will be debited, 600 shares into 4+4 called up, that is 4800. Shares premium pe issued tha, application mein 1 rupiya premium tha, wo usne pay kiya. Allotment ka 1 rupiya premium usne pay nahi kiya, aur uske liye hum log securities premium ko bhi debit karenge with 1 rupee that is not received. Clear? Uske baad usne अलॉटमेंट में पैसा नहीं दिया, इसके लिए टू कॉल्स इन एरियर्स या अलॉटमेंट इन एरियर्स, विच इज बेसिकली 600 शेयर्स इनटू रुपीस 5, विच इज नॉट रिसीव्ड, दैट इज 3000 रुपीस. एंड फिर आ जाएगा टू शेयर फॉरफीचर, उसने एप्लीकेशन का 5 रुपीस पे किया है, बट 5 रुपीस में 1 रुपया तो प्रीमियम है, उसको हटा दीजिए. टुवर्ड्स कैपिटल 4 रुपीस पे किया है उसने, तो 600 शेयर्स इनटू 4 रुपीस रिसीव्ड टुवर्ड्स कैपिटल, तो 2400 विल गो टू शेयर फॉरफीचर. सिंपल, this was forfeiture ka entry. Fine, now let's speak about the reissue. So how many shares got forfeited? 600 shares. Let's see what happens reissue mein. Third line pe question ka hum log bolte hain, of these 100 shares were reissued to X as 8 called up for rupees 7. Called up value 8 hai, 4 रुपीज 7, मतलब रीइश्यू प्राइस 7 रुपीज है. तो आपका रीइश्यू प्राइस इज लेस देन कॉल्ड अप वैल्यू, मतलब 1 रुपी का लॉस है. एम आई क्लियर? सो द एंट्री विल बी लाइक दिस. बैंक अकाउंट डेबिट 100 शेयर इनटू 7 रुपया, बिकॉज 7 के प्राइस में रीइश्यू हो रहा है, 1 रुपी का लॉस है. इसके लिए हम लोग शेयर फॉरफीचर को डेबिट करेंगे, 100 शेयर इनटू 1 रुपया. एंड देन टू इक्विटी शेयर कैपिटल करेंगे, दैट इज 100 शेयर इनटू 8 रुपया. ये हो गया रीइश्यू करने का एंट्री, जो एक्स को रीइश्यू किया हम लोग ने. एम आई क्लियर? वर्डिंग्स देखिए और एक बार पढ़ते हैं, क्या लिखा है. ऑफ दीस 100 शेयर्स वेर रीइश्यूड टू एक्स एज 8 कॉल्ड अप. कॉल्ड अप वैल्यू 8 है, फॉर रुपीज 7. तो फॉर रुपीज 7 मतलब रीइश्यू प्राइस 7 रुपीज है, जेब में 7 रुपया आया. इसके लिए बैंक डेबिट 7 रुपीज से किया हमने.
कॉल्ड अप वैल्यू 8 है, मतलब 1 रुपए का लॉस है। तो शेयर फॉर फ्यूचर को हमने 1 रुपए से डेबिट किया और फिर हमने कर दिया 2 इक्विटी शेयर कैपिटल। एम आई क्लियर? अच्छा, इसके बाद क्वेश्चन में अगर हम आगे बढ़ते हैं, ओके, तो क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। सो आगे लिखा है कि 100 शेयर्स वे रीइश्यूड टू वाई, 100 शेयर एक्स को रीइश्यू हुआ था, 100 शेयर वाई को भी रीइश्यू हुआ है एज 8 पेड अप फॉर रुपीज 9। पेड अप वैल्यू 8 है, फॉर रुपीज 9 मतलब रीइश्यू प्राइस 9 रुपया है, तो रीइश्यू प्राइस इज मोर देन द पेड अप वैल्यू, तो 1 रुपी इज प्रीमियम। ओके, सो 9 के भाव में रीइश्यू हो रहा है तो बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे 100 शेयर इंटू 9 रुपीज, 2 इक्विटी शेयर कैपिटल ओनली 100 शेयर्स इंटू 8 रुपीज, और उसके बाद 2 सिक्योरिटीज प्रीमियम 100 शेयर्स इंटू 1 रुपी। इज दैट कॉन्सेप्ट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? फाइन, 100 शेयर रीइश्यू किया वाई को, पेड अप वैल्यू 8 है, रीइश्यू प्राइस 9 है, तो रीइश्यू प्राइस इज मोर देन द पेड अप वैल्यू, सो 1 रुपीज प्रीमियम। ओके, नेक्स्ट, 400 शेयर्स वे रीइश्यूड टू जेड, क्रेडिटेड एज फुली पेड फॉर रुपीज 9 पर शेयर, तो 400 शेयर रीइश्यू किया जेड को, क्रेडिटेड एज फुली पेड फॉर रुपीज 9 पर शेयर। फुली पेड मतलब आगे कुछ भी कॉल्स करने वाले नहीं है, और 9 के भाव में रीइश्यू किया है, फेस वैल्यू 10 रुपीज है, मतलब 1 रुपए का लॉस है। सो हम लोग बैंक अकाउंट को डेबिट कर देंगे, सो बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे 400 शेयर्स इनटू 9 रुपीज, बिकॉज जेब में 9 रुपया आया। शेयर फॉर फ्यूचर को डेबिट कर देंगे 400 शेयर्स इनटू 1 रुपी, एंड देन 2 इक्विटी शेयर कैपिटल कर देंगे हम लोग 4000 रुपीज। सिंपल, हाउ मेनी शेयर्स गॉट फॉरफिटेड? 600 शेयर्स, एंड हाउ मेनी गॉट रीइश्यूड? पूरा 600 शेयर्स। 100 शेयर एक्स को रीइश्यू किया, 100 शेयर वाई को रीइश्यू किया, 400 शेयर जेड को रीइश्यू किया, विच मीन जितना शेयर फॉरफिट हुआ था सबका सब शेयर रीइश्यू हो गया। सो नाउ व्हाट डू वी डू? शेयर फॉरफीचर में जितना भी बैलेंस बचता है अभी आफ्टर डूइंग क्रेडिट माइनस डेबिट ऑफ द अबव एंट्रीज, दैट विल गो टू कैपिटल रिजर्व। ओके, सो वी पास एन एंट्री, शेयर फॉरफीचर अकाउंट डेबिट टू कैपिटल रिजर्व। अब उसका अमाउंट कैसे आएगा, तो यू कैन लुक इन टू योर जर्नल एंट्रीज। सो फर्स्ट जर्नल एंट्री में शेयर फॉर फ्यूचर क्रेडिट हुआ है 2400 से, उसके बाद सेकेंड वाला एंट्री में 100 रुपए का डेबिट है, थर्ड वाला एंट्री में फॉर फ्यूचर था ही नहीं, और फोर्थ वाला एंट्री में 400 का डेबिट है। आप ये सबट्रैक्ट कीजिए तो 1900 कम्स, एंड दैट इज व्हाट विल गो टू कैपिटल रिजर्व। फाइन, थैंक यू वेरी मच।